खस्सी छीलने की तरीका। देखिए खस्सी किस तरह छीला जाता है। देखिए खस्सी छीलने की तरीका। ये देखिए कहाँ का किया हुआ है, ग्राहक यानी कस्टमर इसको बोला जाता है। देखिए देखिए खस्सी काटने वालों को गद्दार बोला जा रहा है। इसे किस नज़र से आप लोग देखिएगा भाई। 35 किलो की वजन एक खस्सी का है। देखिए भैया यहाँ तो गरीब जगह है, यही मुजफ्फरपुर दरभंगा में चलता है 1200 किलो, लेकिन हमारे यहाँ 800 किलो। देखिए देखिए खस्सी क्या देखिए, खाइएगा तो लगेगा। 8 जुजी वाला खस्सी 8 जुजी वाला है। खस्सी 8 जुजी वाला ना होता है तो 25 वाला होता है। वही तो मैं बता रहा हूँ कि 8 जुजी वाला है। आइए भैया 800 किलो। देखिए भाई ने बहुत मेहनत से चक्कू से खूब तेज़ी से जो है ना अपना हाथ चला रहे हैं। देखिए किस तरह। देखिए भाई ने आर को छोड़ दिया है ताकि पब्लिक देखे कि हाँ भाई आर जुजी वाला है। ये तो ये आर है, ये देखिए गौर से आर है, ये आर है। नहीं तो पब्लिक समझेगा कि बकरी जबा कर दिया। इसके लिए भाई ने आर को छोड़ दिया है, आर जुजी को छोड़ दिया गया है। देखिए सारे पब्लिक देखने वाले हैं। देखिए देखिए ये सारा जिंदगी भरी जो है ना गर्दन टेढ़ा करके रहेगा ये। हाँ देखिए पेट में थोड़ा पेट में रहता तो क्या होता। देखिए भाई ने अपने हाथों की मेहनत से इसको जो है ना किस तरह जो है ना छील रहे हैं। देखिए ये छीलने का अच्छा तरीका है। देखिए देखिए चर मारा जा रहा है। कुछ ना खाए, देखिए कुछ भी नहीं, पानी तक नहीं पी रहा। देखिए पानी तक नहीं पीता है, लेकिन फिर भी पेट फूला हुआ है। देखिए क्या है। आपको हम बोले देखिए हाथ कितना इसमें अंदर घुसा दिया हुआ है। थोड़ा बोलिए ना। शुक्रवार अभी आप कहाँ से आ रहे हैं मालूम है? अभी तो और दिन में कौन डाला बोलो? हाँ आइए ना, हो कहाँ देखिए हम आ जाइए ना। कहाँ पैसा लेके आवा ना 2 मिनट के लिए फिर हम जेल ले जाबो तो वो ना कहिया कि पानी डाला जा रहा है। खस्सी को गान में भी पानी डाल देगा। या गान में थोड़ा चपा दो ऊपर से ले बस। हाँ बोलो ना। ठीक है हम पूछने वाला दे देंगे। नहीं खस्सी बनाने का तरीका दिखा रहे हैं। खस्सी बनाने का तरीका पूरा घोषित कर दीजिएगा कि बन गया। घोषित नहीं किया जाएगा। पैसा ले एकरा से 500 रुपया हम कहै छियै, एकरा पर 1500 रुपया हो तो तुरंत 5 मिनट के अंदर में डालिए। ये देखिए तुरंत इस तरह। 15 मिनट के अंदर में आ जाती 45 होता है। देखिए पतला दुबला आदमी है, लेकिन खस्सी कितना लीजिएगा। पतला दुबला आदमी कितनों खाता है खस्सी का मीट कितनों खाता है, लेकिन मोटा नहीं रहा है। खाता है बकरी की तरह, सूखता है लकड़ी की तरह। देखिए देखिए इसको भी हंसी लगता है। देखिए खतरनाक आदमी है, किस तरह जो है ना बकरी को छील डाल रहा है। देखिए पूरा के पूरा हाथ डाल दे रहा है भाई ने, पूरा का पूरा हाथ डाल दे रहा है। देखिए देखिए किस तरह पूरा का पूरा हाथ डाल दे रहा है। ये देखिए कहाँ तक पहुँचा दिए। ये देखिए बेचारा गरीब खस्सी को किस तरह हाथ डाल डाल के जो है ना किस तरह जो है ना पूरा चमड़ी छोड़ा दिया। इसी को कहा जाता है कि खाल खींचकर भूसा भर दूंगा। देखिए भाई आज जो है ना इसका जो है ना सभी के पेट में चला जाएगा। 1 रुपये से बचना मुश्किल। थोड़ा मैं घुमा के वीडियो दिखा देता हूँ। लगा हुआ है
और ये देखिए भाई साहब ने टाई टाई कर रहे हैं, भाई साहब ने ठीक है 500 रुपया देखिए हाँ देखिए अन्य बात तू हर काम हमर काम कह दे देखिए भाई ने 1500 रुपया आता है जैगो बने तो तय देखिए 1500 किस तरह इसका चमड़ा छीला जा रहा है। ये मेहनत करते ये आपको गौरा गांव का जो है ना आपको दिखा रहे हैं वीडियो लाइव टेलीकास्ट। आप गौर से देखिए, आगे मतलब आपको भी ज़रूरत पड़ सकता है कभी बनाने का, तो आप भी किसी त्यौहार हो कोई भी इसमें आप जो है ना देखे रहिएगा तो आप लोग को नया साल के दिन पब्लिक कितना पूर्वक बना ले पब्लिक बुर्बक थोड़ी रहल छै। फैशन खस्सी को छोड़ दे के देखिए भाई ने नया साल के दिन पब्लिक को बुर्बक बना दिया। ऐसा खस्सी को छोड़ने की बात कर रहे हैं, क्या ऐसा खूबी था इसमें? दूध में तो ज्यादा नहीं हो तो कि मां से लगले का 3 बार 4 बार आए थोड़ी तो दूध दियो चक्का सट्टू है देखी ना यार। ये देखिए भाई ने खस्सी को खाल पोस कर दिया हुआ है, बस अब थोड़ा सा बस अटका हुआ है, बस थोड़ी देर और रुक जाओ भाई, थोड़ा सा भी वीडियो जो है ना मिस मत कीजिएगा, पूरा मैं दिखा रहा हूँ भाई। और ये ज़बरदस्त खस्सी है। कितना किलो का है भाई? 15 किलो का 15 किलो का खस्सी ने भाई ने समझिए कि 5 मिनट से 6 मिनट लगा है। देखिए किस तरह जो है ना उतार कर रख दिए, 5 से 6 मिनट। 5 से 6 मिनट में भाई ने खस्सी को खाल पोस कर दिए। इसी को कहते हैं इसी को कहते हैं बकर चिकवा। देखिए बकर चिकवा ने पूरी तरह से खस्सी को जो है ना पूरी तरीके से टांग काट दिया। और ये देखिए दूसरी टांग को भी छोड़ नहीं रहे हैं, और ये देखिए दूसरी टांग को भी ले मारे। और ये देखिए और ये खतरनाक तरीके से देखिए किस तरह वो टांग के बीच से खींच डालेंगे। देखिए टांग के बीच में खींच डालेंगे। और देखिए चश्मा लगा कर आ रहे हैं। ये जो है ना खस्सी खाने का जो है ना बहुत बड़ा शौकीन आदमी है, बहुत बड़ा शौकीन आदमी है। पगड़ी वाला मोच बढ़ा के जो है ना मोच इस तरह खा के मोच बढ़ा लिए हुए हैं। देखिए देखिए ये भाई ने पूरा जो है ना खाल फूस कर दिए। और ये चश्मा वाला जो है खस्सी खाने का बहुत बड़ा शौकीन इंसान है। वही टाइम हाँ अपनी कते अभी दुइये को ना कम से कम 16 को देखेंगे ना देखबे कथी होना लेके लगा। और ये देखिए भाई ने सर हटा दिया इसका खस्सी का जो है ना सर हटा दिया। ये रुकिए आप बिल्कुल परेशान न होइए, बिल्कुल परेशान न होइए। देखिए भाई ने सीरा और गोरी का मांग किया। देखिए भाई ने ये चश्मा वाला ने जो है ना खस्सी का सीरा का मांग किया है। और देखिए बहुत दूर दूर से जो है ना आदमी लोग आ रहे हैं देखने के लिए, बहुत दूर दूर से देखने के लिए आए हुए हैं। खस्सी 15 किलो का जो है ना खस्सी बन चुका है। और ये मैं आपको लाइव टेलीकास्ट दिखा रहा हूँ। बोले तो सामने हम 200 में बेच के देते हैं पूरा सामने में। और ये धोखेबाज लोग जो है ना सामने खड़े हैं, धोखा देने में पीछे नहीं हटते हैं। देखिए अभी बहसबाजी चल रहा है कि हमको सीरा चाहिए, टंगड़ी चाहिए, इतना में। अब देखिए एक सीरा है, एक 4 टांग है, इसका डिमांड है तो भाई ये दोनों आपस में जो है ना लड़ रहे हैं। ये दोनों एक देखो साइड में बैठा हुआ है, और ये चश्मा वाला दोनों मिलकर जो है ना टांग का जो है ना रेट का जो है ना मगजमारी कर रहे हैं। और देखिए भाई ने बहुत मेहनत करा, बहुत मेहनत। भाई साहब की गांड फट गया हुआ है खींचते खींचते। भाई ने देखिए किस तरह खींचे जा रहे हैं। ये देखिए बहुत ताकत लगाने के बाद
बहुत ताकत लगाने के बाद यहाँ तक पहुँचे। और देखिए आप जो है ना आखिरी बस अब आखिरी बार। और ये देखिए ये दोनों बाप बेटे मिलकर जो है ना इसका धज्जिया अब देखिए और क्या चाहिए। और ये देखिए इसी के साथ ये भी घर गिर गया। ये देखिए ये कहानी आज खराब हो जाता है। थोड़ा सा से मैं वीडियो बनाते बनाते ये पिलर जो है ना मेरे बदन पे गिर जाता है। ये पिलर देखिए किस तरह जो है ना, ये देखिए बहुत खतरनाक पिलर उखड़ा है यहाँ से। वो तो बच गया, मैं थोड़ा सा से बच गया। उधर गिरा, अगर कहीं इधर गिरता तो कितने बुरा ना तो पब्लिक देख रहे। और ये देखिए बहुत ताकत से पूरी ताकत के साथ जो है ना बस खिंचा गया, हो गया।